सो हे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं आप सबको टॉप 20 ऐसे साउंड इफेक्ट देने वाला हूं जिसे बड़े बड़े यूट्यूबर्स अपने वीडियो में यूज करते हैं। और आप अगर इसे अपने वीडियो में यूज करते हो तो आपके वीडियो की एडिटिंग क्वालिटी एक अलग लेवल की होगी। तो आप लोग भी वो टॉप 20 साउंड इफेक्ट चेक करो। What?